मेगा सीवी सिरप यह 228.5 mg के स्ट्रेंथ में होती है। इसकी कंपोजिशन एमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लेवोनेट होती है। यह एरिस्टो कंपनी के द्वारा बनाया जाने वाला बहुत ही अच्छा ड्रॉप है जो सभी प्रकार के बैक्टीरिया से संक्रमण में काम लाई जाती है, जैसे कि आँख, नाक, कान, गला या फेफड़ों से संबंधित संक्रमण, बच्चों को सांस लेने में प्रॉब्लम या ज़्यादा सर्दी होने पे या किसी भी प्रकार के घाव होने पे, सभी प्रकार के इन्फेक्शन में ये काम आता है। और इसका उपयोग हम 7 दिन के अंदर ही हमें करना चाहिए। 7 दिन के बाद इसका उपयोग वर्जित होता है। 6 महीने से ऊपर के बच्चों में यह 2 से 3 ml 2 से 3 टाइम दिया जाता है।